हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो हम आपको बताएंगे कि आप बिना पावर सप्लाई के सेटअप बॉक्स को ऑन कैसे कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने एक बैटरी कनेक्ट कर रखी है जो कि आपको कनेक्टर दिख रहा है। आपको इस तरह से बैटरी को कनेक्ट करना है और फिर आपका सेटअप बॉक्स ऑन हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से अब भी ऑन होने का हो जाएगा। ये देखिए।